नमस्कार दोस्तों, मैं पवन शर्मा खजूरिया धार कला यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज हम आपको ले चलते हैं धार ब्लॉक में, जहां पे मूसलाधार बारिश ने ताबड़तोड़ बारिश ने हर लिंक्स रोड को बंद करके रख दिया। ये लिंक्स रोड साटी से पतराणवा तक, साटी से धुनेरा तक, साटी से दरवान तक, साटी से बाढ़ तक, बाढ़ से करून तक और जो बंगूड़ी से चंडोला तक, बंगूड़ी से फला तक और धुनेरा से लंजेरा तक, लंजेरा से लहरून तक, ये जितने भी लिंक्स रोड हैं ये बारिश की वजह से सारे बंद हो चुके हैं और राहगीरों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मूसलाधार बारिश ने हर रोड में इतना पानी इकट्ठा करके रख दिया कि रोड को देखना भी मुश्किल हो गया। आइए इस बारे में देखते हैं एक छोटी सी रिपोर्ट। धन्यवाद। Nó min đang là nhá kì